लेकिन दोस्तों, बड़े काम की चीज़ अभी आपको दिखा रहे हैं जी, क्रशर। इसके ज़रिए मल्टीपल काइंड ऑफ जो प्रोडक्शन की क्रशिंग करते हैं, यानी इसके अंदर सेल शामिल है, इसके अंदर लकड़ी शामिल है, इसके अंदर तुक्का शामिल है, बायोमास वगैरह को भी अभी हम लोग फोकस में रख रहे हैं। तो ये बड़ी यूनिक चीज़ है। इसके अंदर ब्लेड के मैकेनिज्म हम आपको मुख्तलिफ किस्म के बना के रहते हैं काउंटर ब्लेड के ऊपर। 8 ब्लेड वाला मॉडल भी होता है और ये 4 ब्लेड वाला। 4 ब्लेड का मकसद ये है कि आपने इसके ज़रिए लकड़ी की क्रशिंग करनी है, यानी 5 से 20 mm के अंदर आपने कुतरे का साइज़ बनाना है। यहाँ पर जब हम आपको 8 ब्लेड लगा के देते हैं, जैसे कि अभी आपको वीडियो में वाज़े भी कर रहे हैं साथ साथ, इसी शेप के अंदर, इसी साइज़ के अंदर हम आपको 8 ब्लेड वाला मॉडल भी बना के देते हैं। इससे बड़े मॉडल भी हमारे पास से आपको मिल जाते हैं। इसके अंदर आपको मजबूत वजनी फ्रेम हमने नीचे लगा कर दे दिया। 7.5 HP की सीमन की मोटर हमने लगा कर दे दी है माशाल्लाह से। PTO के साथ चलाना ट्रैक्टर के साथ, तो आप इसकी ऑप्शन पर भी जा सकते हैं। इसके अंदर हम आपको PTO वाला मॉडल भी बना कर देते हैं। ये इसके अंदर रोलर लगे हुए जी, यहाँ पर आपको हम सारा मैकेनिज्म दिखा रहे हैं। गियर बॉक्स वाली साइड भी अभी हमने आपको वाज़े कर दी है। नीचे फ्रेम हमने आपको दिखा दिया जी। इलेक्ट्रिक ये है जी, इसको हम इलेक्ट्रिक वाला मॉडल बोलते हैं और ट्रैक्टर वाला मॉडल भी आपको मिल जाता है। गियर बॉक्स अभी आपको यहाँ से वाज़े कर रहे हैं। बड़ा ही खूबसूरत मैकेनिज्म है। इसका वजन तकरीबन 300 kg के करीब चला जाता है। तो ओवरऑल मोमेंटम में पूरी है मशीन, हर लिहाज से हम आपको इसकी गारंटी देने जा रहे हैं। वीडियो हमारा ये मकसद, अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें। मुझे इस तरह की मालूमात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।